असलम जी तो जी आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ चना चाट की इस चाट को हम मुर्ग छोलों की तरह बनाएंगे लेकिन हम इसमें चिकन बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे बनाएंगे इस तरीके से ताकि ये मुर्ग छोलों की तरह इसका टेस्ट भी वैसा हो और इस ये दिखने में भी वैसे लगे तो चले जी सबसे पहले हमने एक पेन लिया पेन में हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है अदरक लहसन का पेस्ट ऐड किया हाफ टी स्पून जीरा ऐड किया हाफ टी स्पून इसको अच्छे तरीके से पकाएंगे उसके बाद जी हम इसमें प्याज़ ऐड करेंगे स्मॉल साइज़ का मैंने प्याज़ लिया था और दो स्मॉल साइज़ के मैंने टमाटर लिए थे इनको अच्छे तरीके से भूनना है जैसे हम सालन बनाते हैं बिल्कुल इसी तरीके से हाफ़ टी स्पून हमने इसमें नमक ऐड किया हाफ़ टी स्पून रेड चिली पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी इसमें ऐड की ठीक है जी कुछ जो है ग्रीन चिलीज़ आप इसमें ऐड करें उसके बाद इसको अच्छे तरीके से पकाए एक पेस्ट बना लेनी है हमने इसकी बहुत ही अच्छे तरीके से इसको पकाना है उसके बाद जी हमने इसमें चने ऐड करने हैं बॉयल्ड चने अच्छा चने जो है ना वो ज़्यादा बॉयल हुए हो मतलब ज़्यादा गले हुए हो ठीक है जी उसके बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और दो आलू लिए थे बॉयल करके वो भी हमने मैश करके इसमें ऐड करने हैं और उसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि आलू जो है ना पूरे चनों में मिक्स हो जाएं और ये देखिए कितने यमी और कितने मज़े के लग रहे हैं उसके बाद जो हाफ कप हम इसमें इमली का पल्प ऐड करेंगे ताकि ये खाने में भी खट्टे खट्टे से लगे और टेस्टी मज़ेदार से लगे ठीक है जी इसको अच्छे तरीके से फिर हमने मिक्स करना है अब हमारी चाट बिल्कुल रेडी हैं आखिर में थोड़ी सी प्याज टमाटर और ग्रीन चिलीज़ ऐड करने हैं ऊपर से सर्व करके चाट मसाला ऐड करें उसके बाद एक ट्रे में डालें वहाँ पे आपने इसमें थोड़ा सा लेमन ऐड करना है ताकि ये और भी मज़ेदार लगे ग्रीन कोरिएंडर ऐड करनी है ताकि ये दिखने में भी खूबसूरत सी लगे उसके बाद जी जिसके बगैर हमारी चाट अधूरी होती है जी हाँ हम इसमें पापड़ी ऐड करेंगे पापड़ी ऐड करने के बाद हम इसमें मैजिकल सॉस ऐड करेंगे इस सॉस की रेसिपी मैं ऑलरेडी आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मौजूद है आप वो रेसिपी देख सकते हैं देखिए जी मज़ेदार सी यमी सी चाट हमारी रेडी है कितना आसान था इसे बनाना और बिल्कुल ही डिफरेंट ही रेसिपी है खाने में इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त सा आता है तो इसे आप मुर्ग छोला भी कह सकते हैं इसे आप ड्राई चाट भी कह सकते हैं तो यमी सी मज़ेदार सी चाट हमारी रेडी है असलम जी तो जी आज हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं मज़ेदार सी चना पापड़ी चाट और इसके साथ जो चटनी हमने यूज़ की है ना वो भी बहुत ही मज़ेदार सी चटनी है उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी है तो चलिए चाट बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने यहाँ पे बॉयल चने लिए लिए थे उसमें जी हम ऐड करेंगे बॉयल आलू जिसको हमने मैश करके रखा हुआ था उसके बाद जी हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर हाफ कप टमाटर ऐड किए हाफ़ कप हम इसमें प्याज़ ऐड करेंगे चॉप किए हुए और उसके बाद जी हम इसमें ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस रेड चिली पाउडर वन टी स्पून सॉल्ट जो है आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं चाट मसाला हमने इसमें ऐड किया सॉल्ट जो है वो हमने चनों में ऐड किया हुआ था जब हमने चने बॉयल किए हुए थे तो ये झटपट सी रेसिपी है इसको आपने चूल्हे पर भी नहीं बनाना है जस्ट चीज़ों को बॉयल करना है और कुछ वेजिटेबल्स ऐड करनी है और अच्छे तरीके से मिक्स करना है और वो मेजिकल चटनी इसमें ऐड करनी है जो चटनी मैं आप लोगों के साथ उसकी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ यहाँ पर जी हमने उस चाट को एक बॉल में ट्रांसफ़र किया और अब जी वो मज़ेदार सी चटनी जिसको हम इसके ऊपर गार्निश करेंगे और इस चटनी के साथ और इन जो है इस चाट का जो है ना परसों पुराना कोई रिश्ता लगता है बिकॉज इनका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है और ये खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी और इतनी यमी सी है तो ये अफ्तारी में आराम से बन जाएगी जल्दी से बन जाएगी तो इस रेसिपी को आपने लाजमी ट्राई करना है उसके ऊपर जी हमने इसमें थोड़ा सा धनिया और ग्रीन चिलीज़ ऐड किए ताकि ये दिखने में भी इतनी ही खूबसूरत लगे और ये देखिए जी और खाने में इतना इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त है बिकॉज इस चटनी का सारा मैजिक है तो जी मज़ेदार सी चाट हमारी रेडी है इस चाट को आपने इफ्तार में लाजमी ट्राई करना है और इसी तरीके की मैं रोज़ आपके साथ दो मिनट की रेसिपी शेयर करूँगी तो इस वजह से चैनल को करना है सब्सक्राइब वीडियो को करना है लाइक और उसके अलावा आपने जो है मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं बिकॉज़ मैं रोज़ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज लाती रहूँगी अल्लाह हाफिज़